सर्च किया, देखो कितने फोनों में सेम नंबर का सीपीयू लगा हुआ है। लिस्ट देख रहे हो, इतने फोनों के बारे में बता रहा, हालांकि लगा तो बहुत सारे फोनों में होगा, और ये बता भी रहा है कि क्या है वो, कॉर्नर में लिखा हुआ आईसी सीपीयू, ठीक है ना। ये इसका बेनिफिट है। यहाँ पे आप आईसी सर्च कर सकते हो, चार्जिंग हो, पावर हो, वाईफाई हो, सीपीयू हो, ईएमसी हो, कुछ भी हो आप यहाँ पे सर्च कर सकते हो। ठीक, बता रहे ना, पहुंचने तो दो। अच्छा एक चीज ये बताओ, आईसी की ऊपर से स्ट्रक्चर, पावर आईसी और सीपीयू देखने में एक जैसा, बस साइज का फर्क है ना। सीपीयू तो हम इसको इसलिए कहते हैं ना। अच्छा ये बताओ, एक कंपनी में बहुत सारे लोग कहते हैं तो सभी इंसान ना, वो औधा है उसका, उसी तरीके हैं सभी आईसी मोबाइल के अंदर, बस सीपीयू क्या है उसका, औधा है, रेंज है।